अच्छा मुझे एक बात बताओ, आपकी क्लास में भी ऐसा एक आपका दोस्त होगा जो कि बहुत कम पढ़ता है, एग्जाम से एक दिन पहले पढ़ता है और मार्क्स बहुत अच्छे ले आता है। तो आपको क्या लगता है उस स्टूडेंट के पास कोई सुपर नेचुरल पावर है क्या? अरे नहीं, वो केवल और केवल स्मार्ट वर्क करता है, इस वजह से उसके नंबर इतने आते हैं। तो 3 टेक्निक्स होती हैं स्मार्ट वर्क करने की, 3 स्टेप्स होते हैं। तो स्टेप नंबर 1 होता है 80-20 रूल। 80-20 रूल ये कहता है कि आप दुनिया का कोई भी एग्जाम दे रहे हो तो उसका 20% सिलेबस एक ऐसा सिलेबस होता है जिसका वेटेज 80% होता है। तो आपको क्या करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को एनालाइज करके उस 20% सिलेबस को ढूंढना है। स्टेप 2 सब्जेक्ट स्पेसिंग। देखो होता क्या है ना, अगर मैं एक सब्जेक्ट पढ़ रहा हूं और पूरे दिन वही पढ़े जा रहा हूं तो मेरा दिमाग जो है ना वो थक जाएगा और लॉन्ग टर्म मेमोरी में उस सब्जेक्ट को स्टोर नहीं कर पाएगा। तो मुझे करना क्या है, मुझे हर दूसरे घंटे के अंदर मेरे